दोस्तों ये लड़का भागकर आता है और इन बोतलों के कबाड़ में छुप जाता है। तभी कबाड़ वाला लड़का को देख लेता है और कहता है ये लड़का कबाड़ में क्यों छुप रहा है, जरूर कोई गड़बड़ है। फिर कबाड़ी इस लड़का के पास आकर कहता है अरे तुम जल्दी बाहर निकलो, इन बोतलों में क्यों छुपे हो। तो यह लड़का कहता है भाई बाद में आपको सब बताता हूँ, अभी मेरे पीछे पुलिस पड़े हैं। तभी वहाँ पर एक पुलिस वाला आकर कहता है अरे कबाड़ी, अभी एक लड़का इधर भाग कर आया है और यहाँ से अचानक गायब हो गया है, तूने उसे देखा है। तो कबाड़ी कहता है मुझे नहीं पता, मैं इधर काम कर रहा था। तो पुलिस वाला कहता है ज्यादा होशियार मत बन, लड़का यही कहीं छुपा है, मैं उसे खुद ढूंढ लेता हूँ। फिर पुलिस वाला बोतलों में लड़का को ढूंढने लगता है। तभी कबाड़ी कहता है सर आखिर उस लड़का ने ऐसा क्या कांड किया है। तो पुलिस वाला कहता है तू मुझे उस लड़का को ढूंढने से बार बार रोक क्यों रहा है, अब मुझे पक्का यकीन हो गया है लड़का यहीं छुपा है। और पुलिस वाला फिर से लड़का को ढूंढने लगता है, लेकिन लड़का नहीं मिलता है। तो पुलिस वाला निराश होकर चला जाता है। फिर यह लड़का भी भाग जाता है। लेकिन इसके बाद जो हुआ उससे पहले महादेव का नाम लेकर वीडियो पर एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दरअसल ओ लड़का कबाड़ वाले का ही मशीन और फोन चुरा कर भागा।